अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ मग केक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये मग केक सिर्फ 2 मिनट में रेडी हो जाएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं और चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। इसके लिए जो मैंने अज्जा लिए हैं, 6 खाने के चम्मच मैदा लिया है, 2 खाने के चम्मच कोको पाउडर लिया है, 4 खाने के चम्मच चीनी ली है, 1 अंडा लिया है, आधा खाने का चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है, 1 चुटकी नमक लिया है, 2 खाने का चम्मच तेल लिया है, आधा चाय का चम्मच वनीला एसेंस लिया है, 2 खाने का चम्मच गरम पानी लिया है और आधा चाय का चम्मच सिरका लिया है। तो अब इसका कुकिंग मेथड स्टार्ट करते हैं। एक मग और फोक ले लिया है, इसमें मैं अंडा तोड़कर डालूँगी और इसके साथ इसमें चीनी डाल दूँगी। तो चीनी डाल दी है, अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि इसका बैटर थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाए। और अब इसमें मैं तेल ऐड करूँगी, वनीला एसेंस, गरम पानी और दोबारा अच्छे से मिक्स करें। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें मैदा डालूँगी जो कि मैंने 6 खाने का चम्मच लिया था। कोको पाउडर 2 खाने के चम्मच और इसके साथ नमक 1 चुटकी, बेकिंग पाउडर आधा चाय का चम्मच और इसे पहले हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे अंडे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे 2 मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक इसका बैटर अच्छा सा रेडी ना हो जाए। तो इसे अच्छे से मिक्स करें। तो ये देखिए कितना अच्छा सा मिक्स हो गया है। इसे मज़ीद थोड़ा सा मिक्स करें। और सबसे लास्ट में इसमें विनेगर डालें, सफ़ेद सिरका और हल्का सा मिक्स करें और इसे माइक्रोवेव में रख दें। ये मैंने 2 मिनट का इस पर टाइम सेट कर दिया है। तो ये लास्ट सेकंड रह गए हैं, 3 1 2 एंड हम चेक करते हैं कैसा बना है हमारा केक। तो ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा सुपर सॉफ्ट और सुपर यम्मी केक रेडी है सिर्फ 2 मिनट में। और ये देखिए कितना स्पॉन्जी केक रेडी हुआ है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स करके लाजमी बताएं कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।